चलिए दोस्तों, मैं दिखा रहा हूँ अभी इलेक्ट्रिकल पार्ट्स एंड केबल ट्रे, केबल स्टैंड। ओके, ये देखिए आपको दिख रहा है, ये है पुल कोड बेल्सवे। ये जो है पुल कोड है, ये देखिए ये पुल कोड बेल्सवे है। इसके अंदर जेडेसिस रखा हुआ है। ये हो गया। ये हमारा स्टोर है, देखिए सब सामान रखा हुआ है। पहले मैं आपको दिखाया था ये कटिंग टॉर्च, जो लोहा काटने के काम में आता है। और देखिए ये बन रहा है केबल स्टैंड। इसके ऊपर केबल को स्टैंड करके केबल पुलिंग किया जाएगा। इसका ये है वेल्डर, देखिए कैसे वेल्डिंग मार रहा है बिना हेलमेट का। ये वेल्डर ठीक नहीं है, ऐसे काम नहीं करते, आँख खराब हो जाएगा इसका। देखिए कैसे देख रहा है, ऐसा कभी ये रॉन्ग पोजीशन है, रॉन्ग काम है, ऐसा नहीं करना चाहिए। स्टोर में हेलमेट भी है फिर भी नहीं मार रहा है। इसका दूसरा पार्ट इधर है, ये दोनों खड़ा कर देंगे। खड़ा करके फिर इसके ऊपर केबल स्टैंड करेंगे। और देखिए आपको दिखा रहा हूँ केबल ट्रे। ये बन रहा है केबल ट्रे, MS केबल ट्रे। MS केबल ट्रे ये बन रहा है अभी। ये बिल्डर साहब हैं, बिल्डिंग कर रहे हैं, करने के लिए जुगाड़ पानी कर रहे हैं। इसका जंत्र मंत्र लगा रहे हैं। ओके, और आपको दिखा रहा हूँ ये वाला 8 केबल ट्रे रेडी है। MS केबल ट्रे ये रेडी है। इसको पेंट करके रख दिया गया है, सूख जाएगा फिर ये इंस्टॉल होगा। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ये। इसको देसी भाषा में सीढ़ी बोलते हैं। क्या भाई तुम सीढ़ी बनाया? नया नया लड़का सब गांव से आता है, वो इसको सीढ़ी बोलता है, लेकिन ये है केबल ट्रे। और ये वाला MS फ्लैट से ही बनता है केबल ट्रे। और ये प्लांट का लोकेशन मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए ये है बेनिफिकेशन प्लांट, ये है बेनिफिकेशन प्लांट। ये है कोल शेड। देखिए बहुत बड़ा प्लांट है। यहाँ पे पोकलेन लगा हुआ है, लेबल कर रहा है। ये किसी भाई का स्टोर है, कोई कंपनी का। ये देखिए ये देखिए रेड ऑक्साइड पेंट डब्बा, इसी पे रख के पेंट मारता है। ये जितना केबल ट्रे बना हुआ है ये पेंट किया हो गया। ये देखिए 2 आदमी बैठे हुए हैं, एक वेल्डिंग कर रहा है, दूसरा केबल स्टैंड बना रहा है। आगे आपको दिखाएंगे हम केबल डालने का प्रक्रिया, कैसे होता है। ओके, थैंक यू।